अस्सलाम वालेकुम। इजाज़त आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, रूसी ट्रैक्टर इंजन ऑयल फ़िल्टर इस पर थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। कुछ लोग इस पर बड़ी गलती करते हैं और गलती करने के बाद वो गलती एक दिन पछतावा बन जाता है। दोस्तों, जब आप इसे खोलें तो इसका एहतियात करें, नीचे से ना खोलें। कुछ लोग इसे नीचे से खोलते हैं। जब भी खोलें रूटर को तो ऊपर से खोलें, ऊपर वाले काबिले से खोलें, नीचे से ना खोलें। कुछ लोग नीचे से खोलते हैं। इसकी खोलने का वजह क्या है दोस्तों? इसका वजह ये है कि इसमें थोड़ा सा ऑयल रह जाता है और इसे खोल कर डीजल से वॉश करके फिर लगा देते हैं। इसमें एक ढक्कन जितना ऑयल रह जाता है रूटर में, अगर आप नहीं खोलते हैं तो। ये फ़िलहाल तो फ़िल्टर खुल रहा है, ऊपर वाला और नीचे आपको रूटर भी दिखाते हैं। तो आपको रूटर भी दिखा देंगे रूटर क्या चीज़ है और इसे क्यों नहीं खोलना चाहिए। नीचे से क्यों नहीं खोलना चाहिए? नीचे इसका एक पाइप लगा हुआ होता है, वो जाकर साइज़ में लगता है छोटा सा। बाहर जो बड़ा काबला है ना, वो उसकी चूड़ी होती है और नीचे जो इसकी पाइप की साइज़ होती है ना, वो बार बार खोलने से उसकी साइज़ वो ख़राब हो जाती है। या तो रूटर को आप नीचे से ज़्यादा टाइट कर देंगे, या तो टाइट कम कर देंगे, या इसकी चूड़ी लूज़ हो जाएगी बार बार खोलने से। ऐसा ना करें। रूटर को नीचे से निकालना नहीं चाहिए, फ़िल्टर को ऊपर निकालें और वो जाली वाला फ़िल्टर है उसे ऊपर निकालें। कपड़े से नीचे से साफ़ करें, उसे डीज़ल भी ना बारें, क्योंकि उसमें डीज़ल बच जाता है ढक्कन के बराबर, तो उसका मसला है। तो ये नीचे से बिल्कुल भी ना खोलें। वो खोलने के बाद आपको दिखाते हैं। और उसका नीचे से खोलने का ऑप्शन क्यों है? क्योंकि जब रूटर ख़राब होता है तो नीचे से खोल के रूटर का काम किया जाता है। ऐसा नहीं है कि हर ऑयल पर रूटर को मुकम्मल खोलना चाहिए। रूटर को बिल्कुल भी नहीं निकालना चाहिए। और रूटर ख़राब हो जाता है, दिखाता हूँ आपको कि क्यों ख़राब हो जाता है। दोस्तों, रूटर को जब हिस्से से निकालें तो ठोकर ना मारें। कुछ लोग इसे ठोकर मारते हैं, साइज़ होती है वो साइज़ ख़राब हो जाता है। दोस्तों, ये रूटर है, ये जब ट्रैक्टर स्टार्ट होता है तो इसमें ऑयल चलती है और ये इसकी काफ़ी हैवी स्पीड होती है, बहुत तेज़ चलती है। ऑयल से घुमाता है और ये घूमता रहता है। घूमने की वजह से जो कार्बन है वो साइड में जमा हो जाती है। ये जो सिल्वर का कूपन वहाँ दिख रही है, जिस पे तीर का निशान है, वहाँ पर आकर कार्बन जमा हो जाता है। और जो फ़िल्टर है वो बड़े कचरे को रोकता है, जैसे लोहे का, सिल्वर का, तांबे का, कोई तार वगैरह कट के आ गया तो वो सब कुछ फ़िल्टर रोकता है। फ़िल्टर वो जाली वाला, उसे देखना चाहिए कोई क्रैक तो नहीं है, टूटा हुआ तो नहीं है। और टूटा हुआ है, क्रैक तो नया लगाना ज़रूरी है, क्योंकि उससे कचरा क्रॉस कर सकता है। उसकी साइड पर एक रिंग होता है, वो रिंग हर दफ़ा नया डालना चाहिए। अगर वो दो रिंग लीक हो जाए, बैठ जाए, उससे ऑयल जो निकलता है तो उससे ट्रैक्टर का इंजन का ऑयल का प्रेशर है वो कम हो जाता है। अगर टूट जाए तो इसमें कचरा होता है, वो कचरा जो है क्रैंक के बेस में इसमें चला जाता है, इसके ऊपर रुक जाएगा और क्रैंक पर दाग लगाना शुरू हो जाएगा। देखा होगा अक्सर क्रैंक पे दाग होते हैं, पीस पे दाग होते हैं, वो यहाँ से कचरा गुजर के जाता है, वो क्रैंक को जो है दागी कर देता है, क्रैंक को दाग लगा देता है। फ़िल्टर टूट जाती है, जिससे जो है वो क्रैंक दागी हो जाता है, दाग बन जाते हैं। तो अब आप लोगों का रूसी ट्रैक्टर के फ़िल्टर में तो थोड़ा ऑयल रह जाता है, इसलिए खोलते हैं। दोस्तों, रूसी ट्रैक्टर का जो ऑयल कूलर है ना, उसमें 1 लीटर या आधा लीटर, 1 क्वार्टर ऑयल जो है वो रह जाता है। और रूटर में तो एक ढक्कन इतना ऑयल रह जाता है, लेकिन ऑयल कूलर में जो होता है, ऑयल कूलर जो होता है रूसी ट्रैक्टर, उसमें 1 क्वार्टर, 1 लीटर या आधा लीटर ऑयल रह जाता है। 1 लीटर ऑयल रह जाता है कूलर में, तो इस वजह से रूसी ट्रैक्टर का ऑयल जब भी आप तब्दील करोगे तो फौरी ऑयल जो है वो काला हो जाता है। तब ऑयल तब्दील करने के बाद ट्रैक्टर को जब आप स्टार्ट करेंगे 1 घंटे के बाद ऑयल काला होगा, क्योंकि जो है कूलर होता है, इसकी इंजन ऑयल कूलर उसी की, तो उसमें 1 लीटर आधा लीटर ऑयल जो है वो रह जाता है, इस वजह से ऑयल काला एक ढक्कन होता है रूटर में, तो लोग खोलते हैं तो रूस की जो है साइज़ है वो साइज़ टेढ़ा हो गया, उसमें मसला हो गया, तो वो बार बार खोलने से साइज़ में मसला होता है, तो उसे बार बार हर ऑयल पर ना खोलें। रूटर को कभी ना खोलें। ये तो होता है रूटर को पूरा खोलने के लिए, जैसे पूरा खोलें, ब्लॉक से निकाल कर बाहर लाएं। इसके नीचे जो 3 काबले होते हैं प्लेट वाले, और वो 3 काबले खोलने के बाद रूटर को पूरा आप जैसे ओपन कर सकते हैं, खोल सकते हैं। और इसकी जो साइज़ वाली पाइप है, पहले मैंने उसका बताया, अगर वो कहीं से लीक हो जाए तो ट्रैक्टर का ऑयल का प्रेशर है ना वो बहुत कम हो जाता है। ट्रैक्टर का वो जो है इसकी गेज पर बहुत कम शो होगा। ऑयल प्रेशर कम हो तो क्रैंक का नुकसान हो सकता है, तो इसे कभी भी ना खोलें। इसमें बस थोड़ा सा ऑयल रह जाता है, कचरा कभी भी इसमें नहीं होता है, तो इसे कभी भी ना खोलें।
इसकी एक पाइप की चूड़ी है और दूसरी पाइप की चूड़ी नहीं है। दूसरी पाइप की साइज होती है, अगर वो साइज खराब हो गया, उस पाइप टेढ़ा हो गया, टूट गया या उसका साइज लूज हो गया, इसका काफ़ी मसला हो जाएगा। तो आप समझिए यार रूटर ख़राब है, लेकिन रूटर ख़राब नहीं होता है। आप गलती करते हैं जब ऑयल करते हैं तो रूटर को खोलते हैं, तो ये गलती आप ना करें। तो आपने जब भी खोलना है तो रूटर को वही जगह रहने दें, फ़िल्टर वगैरह को खोलें, साफ़ करें। अगर फ़िल्टर जो है जाली इसकी टूट गई है तो वो तब्दील करें और रूटर को पूरा ना निकालें, तब्दील करें, ऑयल डालें और सर्फ मारें, बस यही काम होता है। ठीक है दोस्तों, छोटी वीडियो से इन्फॉर्मेशन आपको दी। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।